अस्सलाम वालेकुम जी। आज हमारे पास ये गाड़ी एक आई है, सुजुकी की है। सुजुकी की ये आल्टो है, आप देख सकते हैं 2015 मॉडल है। इस गाड़ी में प्रॉब्लम ये है कि गाड़ी जब स्टार्ट करते हैं तो चेक इंजन की लाइट आ जाती है। ये देखें, गाड़ी ऑटोमेटिक है और ये चेक इंजन की लाइट शो हो रही है। इसको आज हम लोग स्कैन करेंगे, स्कैन करके चेक करते हैं कि क्या फॉल्ट है इसमें और उसके ऊपर फिर काम करेंगे। स्कैनर मैंने लगा दिया, इसका ये कनेक्टर मैंने हुकअप किया हुआ है। इसको अब हम लोग स्कैन करते हैं। गाड़ी में हल्की हल्की मिसिंग भी है और आप देख सकते हैं ये लाइट ब्लिंक कर रही है। ये देखिए, कस्टमर का ये कहना है कि ये गाड़ी बहुत ज़्यादा तंग कर रही है। उस बंदे ने पहले किसी से ट्यूनिंग करवाई हुई है और ये बहुत ज़्यादा मसला हो रहा है उसी दिन से। गाड़ी को करते हैं बंद, इग्निशन स्विच ऑन करते हैं और इसको करते हैं अब हम लोग स्कैन। एशियन में जाएंगे और सुजुकी सेलेक्ट करेंगे। ओके, ऑटोमेटिक सर्च। सिस्टम सिलेक्शन, इंजन कंट्रोल मॉड्यूल, रेड फॉल्ट कोड जी। इसके अंदर ये दो कोड शो हो रहे हैं। एक कोड शो हो रहा है P0301 और दूसरा कोड है P0443। इसके ऊपर हम लोग काम करेंगे और इसको क्लियर करेंगे इंशाल्लाह। फॉल्ट एक बार क्लियर करते हैं, उसके बाद चेक करते हैं इसको। दोबारा से रीड करते हैं, नो डिट्स। गाड़ी को स्टार्ट किया, लाइट चली गई है। एक्सीलेटर बिल्कुल ठीक ले रही है और अब इसको करता हूँ बंद, फिर से स्टार्ट करके चेक करते हैं। नहीं आ रही लाइट, लेकिन ये आ गई है, ये दोबारा से आ गई है। देख, अब इसके ऊपर हम लोग अब काम करते हैं। काम को करते हैं शुरू, गाड़ी करते हैं बंद। स्कैनर में 2 मिनट रख देता हूँ जी। तो दोस्तों, मैं आ गया हूँ अब इंजन के पास और देखता हूँ कि क्या मसला, क्या उन्होंने काम करवाया हुआ है। काफ़ी वर्कशॉप में ये गाड़ी गई है, चेक किया, लोगों की समझ में नहीं आया। ये एक मुझे ये कनेक्टर उतरा हुआ लग रहा है। ये शायद इस वाल का कनेक्टर है। इसको लगाते हैं और कोड भी इसी का ही आ रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा फॉल्ट यहाँ पे ही था, ये वाला कनेक्टर उतरा हुआ था। इस चीज़ को कुछ लोग बहुत लाइट ले लेते हैं कि ये बस ऐसे लगा हुआ है, तो असल में फॉल्ट यही था। अब फिर से गाड़ी करते हैं स्टार्ट और चेक करते हैं। ये तो दोस्तों गाड़ी को करने लगा हूँ मैं स्टार्ट। आप देख सकते हैं कि लाइट अभी तक बंद नहीं हुई, लाइट ऑन है। इसको फिर से करते हैं चेक फॉल्ट को,
स्कैनर के साथ। रीड फॉल्ट कोड, ये देख लें, ये वेपरेटिव एमिशन ये वाल है जिसका ये कोड आ रहा है, और ये वही था जिसका मैंने कनेक्टर भी लगाया है। अब इसको एक दफ़ा मैं करता हूँ, क्लियर फॉल्ट कोड करता हूँ। आप देख सकते हैं गाड़ी स्टार्ट है, लाइट ऑफ हो गई है। एक्सीलेटर मैं कर रहा हूँ गाड़ी को, अब बिल्कुल ठीक है गाड़ी, कोई मिसिंग नहीं है, कुछ भी नहीं है। दोबारा से बंद करके फिर इसको करता हूँ स्टार्ट। अब इसकी स्टार्टिंग भी ठीक है, मिसिंग भी नहीं है, और चेक इंजन की लाइट भी शो नहीं हो रही। फिर से रीड फॉल्ट कोड करते हैं, नो रीड से। अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ी ठीक हो गई है जी। बस यही एक मसला था, जब भी काम करें छोटी छोटी चीज़ों का ध्यान रखें, कोई भी चीज़ मिस नहीं करनी चाहिए। इंसान को काम करते हुए ध्यान रखना चाहिए, जो जो चीज़ें खोली हैं वो अपनी अपनी जगह पे वापस लगनी चाहिए। बहुत शुक्रिया जनाब। वीडियो को अगर अच्छी लगी आपको तो शेयर करें, लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर करें, और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और बेल आइकन को ओके कर लें। बहुत शुक्रिया।